विष्णु जी आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करती हूँ। विष्णु जी जिंदगी गुजार जाए पर मोहब्बत कम ना हो, कि विष्णु जी जिंदगी गुजार जाए पर मोहब्बत कम ना हो। याद हमें रखना चाहे पास हम ना हो, क़यामत तक चलता रहे प्यार का सफर, कि क़यामत तक चलता रहे प्यार का सफर। दुआ करे रब से ये रिश्ता कम ना हो।